गाइस, वेलकम बैक टू माय रोही मिनी पैरट चैनल। तो गाइस, ये मेरी मोटी है। आपने इसको देखा होगा, रोज आती है मेरी वीडियो पे सुंदर सुंदर लड़की बन के, है ना? सुंदर है ना? अभी बोल रही थी दीदी किधर है, दीदी किधर है, किधर है दीदी, मेरी बेटी की दीदी किधर है? बोल दो। चलो मम्मा के पास, मम्मा के पास आ जाओ बिट्टू, बिट्टू आ जाओ। नहीं आना, इसने वीडियो बनानी है तूने आज, वीडियो बनानी है। ये सुंदर सी लड़की ना मेरे को बहुत बहुत प्यारी लगती है गाइस। आजा मम्मा, डांस करके दिखाएगी। चलो डांस करें। डांस ही देखती है गाइस, इसकी डांस ही देखिए। वाह वाह, सुपर सुपर, डांस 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 करते हो। अरे बाबा, कौन याद कर ला मेरी बेटी को? कौन याद कर ला? दीदी कर रही है। दीदी कहाँ है? अच्छा बोलो, दीदी कहाँ है? बोल दो, दीदी कहाँ है? कहाँ है तेरी दीदी? दीदी कहाँ चली गई? ट्यूशन पढ़ने गई है ना? कहाँ गई है दीदी? सीटी मारो, सीटी कैसे मारते हो? ऐसे मारते हो? हाँ, चलो खांसी करते हैं। खांसी करने में बोझ। ओ, फिर से खांसी करे, फिर से। खांसी करती है। खांसी वाला तोता गाइस हमको मिल गया है। किसको चाहिए मेरा खांसी वाला तोता? किसको चाहिए, किसको चाहिए ये हमारा खांसी वाला तोता? हाँ, दीदी पूछो कहाँ है? हाँ बिट्टू, पूछो कहाँ है मेरी दीदी? किसने मेरी दीदी ली हुई है? पूछो, बोलो मिट्टू। चल डांस करते हैं। डांस करनी है? क्या हुआ, क्या हुआ? चलो खांसी करें फिर से। डॉक्टर के पास चले दवाई लेने के लिए? चले? मेरा खांसी करने वाला तोता है गाइस। ये क्यूट सा तोता है मेरा, है ना येटू? किसका है क्यूट सा तोता? मम्मा का? मम्मा का क्यूट सा तोता है। हाँ हाँ, दीदी पता नहीं। मिट्टू, चलो राधे राधे बोलो सबको। राधे राधे, राधे राधे बोल दो सबको। राधे राधे नहीं बोलना, बोल दो, बोल दो राधे राधे। नहीं बोलना, बोल दो यार, एक बारी बोल दो सबको राधे राधे। बोल दो बाबू, सबको बोल दो राधे राधे, राधे राधे। तो गाइस, मैं रोज छोटा ब्लॉग डालू करूंगी, मिनी ब्लॉग होगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो मिट्टू बोल दो सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। सॉरी, हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को क्या सब्सक्राइब कर दीजिए।